अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आई एम मोहम्मद नईम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही की बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियोज़ की अपडेट अब तक पहुँचती रहे। हर डीसी इन्वर्टर में ये जो डिवाइस है आपने देखी होगी, इसको बोलते हैं रिएक्टर। काफ़ी सारे दोस्तों को कन्फ्यूजन हो जाती है जब इसके जो है ना वो वायरिंग कनेक्शन उतारते हैं, दोनों वायरिंग उतारते हैं तो फिर वो कहते हैं कि इसको कैसे कनेक्ट करें। तो ये सीरीज़ में लगे होते हैं, तो इसके कनेक्शन देख लीजिएगा। पीसीबी पर मोस्टली जो लिखा होगा वो L0 और L1। तो आप इन दोनों वायर्स को जो है ना वो इधर उधर कनेक्ट कर सकते हैं। L0 वाली को L1 पर और L1 वाली को L0 पर कनेक्ट कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं होता क्योंकि ये सीरीज़ में लगा होता है इसमें ना। तो इसकी हम टेस्टिंग के बारे में आपको बताएंगे कि इसको कैसे टेस्ट करते हैं। मोस्टली इसकी डिस्टेंस जो है ना वो 0 और 1 के दरमियान आनी चाहिए, 0 और 1 ओम के दरमियान आनी चाहिए। और दूसरा इसकी जो ना वो बीप, आपको साउंड सुनाई देगा। आप अगर बीप पर चेक करेंगे इसको रख के, ये मैंने इसको कनेक्ट कर लिया दोनों वायर्स को। अपने मल्टीमीटर को 200 ओम पर चेक रखा है मैंने, सिलेक्टर स्विच के थ्रू इसको 200 ओम पर सिलेक्ट कर लिया। तो ये देख लीजिएगा, मैंने माइनस और प्लस को भी लगा लिया और ये दोनों वायर्स को मैंने जो है ना वो कनेक्ट किया। तो इस वक्त जो मेरा मल्टीमीटर है वो साउंड भी दे रहा है और इसकी जो रीडिंग शो कर रहा है वो 0.8 ओहम, यानी कि ये हमारा रिएक्टर बिल्कुल ओके है। अगर ये 0 शो करे तो समझे शार्ट हो चुका है, और अगर 1 ओहम से ज़्यादा 2 ओहम 3 ओहम रीडिंग शो करे तो फिर भी ये समझे कि ख़राब हो चुका है। इसकी रीडिंग जो है ना वो 0 और 1 ओहम के दरमियान होनी चाहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।